आज मैंने अपने सिराज पिजन के अंडों की कैंडलिंग की और अंडों में ये क्या दिख गया। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज जैसे ही मैं अपने छत पे आया तो मैंने अपनी सारी कबूतरों को दाना डाल दिया और फौरन ही मेरी सारी कबूतरें आकर दाना खाने लगी। और गाइस जैसा कि आप सबको मालूम है, मेरी सिराजी कबूतरी के जोड़े ने अभी कुछ ही दिनों पहले नेस्टिंग करके अंडा दिया था। तो अभी मेरी सिराजी कबूतरे के अंडे को दिए हुए एक हफ्ते से ऊपर हो गया है। मैंने सोचा कि इसके अंडों की कैंडलिंग करके पता लगाया जाए इसमें बच्चे हैं भी या फिर नहीं। तो फिर क्या था, मैंने कैंडलिंग स्टार्ट कर दी और पहले अंडे में बच्चा था और दूसरे अंडे में बच्चा बना हुआ है। और फिर कैंडलिंग करने के बाद मैंने अपनी सिराजी कबूतरी का अंडा वापस रख दिया।